हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं फरहान FLA कम्युनिकेशन से। आज हम जिस प्रोडक्ट का रिव्यू करने जा रहे हैं वो है टेक्नो पॉप ZF, जो हमें 8000 रुपीज़ में काफ़ी अच्छे स्पेक्स दे रहा है। जो इसको आप लो हैंड डिवाइस भी कह सकते हैं, लो बजट डिवाइस भी कह सकते हैं। जिन लोगों की 8000 की प्राइस रेंज है, जिनको बिलो 10 के अंदर लेना, तो उनके लिए काफ़ी अच्छा फ़ोन आए। फर्दर हम लोग इसको रिव्यू करते हैं, अनबॉक्सिंग करते हैं और देखते हैं, हम आपको बताते हैं कि इसका एक्सपीरियंस कैसा रहेगा आप लोगों। तो बॉक्स को अगर हम थोड़ा सा अगर ध्यान दे के देखें तो बॉक्स के ऊपर टेक्नो पॉप ZF लिखा हुआ है। इन्होंने 16 GB को एम्बोस किया हुआ है, जो उनका आई गेस सेलिंग पॉइंट कह सकते हैं। फेस अनलॉक इन्होंने फ्रंट पे मेंशन किया गया है। अब बैक साइड पे आए जाए तो 16 GB ROM, 8 मेगापिक्सल फ्रंट कैमरा विद फ्लैश लाइट, ब्यूटी कैम बैक पे, फेस अनलॉक, फिंगरप्रिंट सेंसर। मैं समझता हूँ इस प्राइस रेंज में ये वाहिद मॉडल है जो आपको फेस अनलॉक भी दे रहा है, फिंगरप्रिंट भी दे रहा है। फर्दर देखा जाए तो ऑपरेटिंग सिस्टम इसका एंड्रॉइड 8.1 ओरियो है, गो एडिशन वाला। 1.3 क्वाड कोर प्रोसेसर है, 1 GB रैम है, 16 GB रोम है। इसकी बैटरी इसकी 2400 mAh की बैटरी है। इसकी 13 मंथ की इसकी वारंटी है। 1 मंथ जो एक्स्ट्रा वारंटी है वो इसकी रिप्लेसमेंट वारंटी है जो आपको टेक्नो प्रोवाइड करता है। अभी ये हमें एयरलिंक डिस्ट्रीब्यूटर की पैकिंग मिल रही है, हमें नजर आ रही है। आए हम इसको फर्दर अनबॉक्सिंग करते हैं। आए हम इसको अनबॉक्स करते हैं। कुछ सिले इतने मुश्किल होती हैं जो खोलने में थोड़ा सा आपको तकलीफ देती है, पर जब एक बार खुल जाती हैं तो वो फिर आसानी पैदा करती है। खैर, हमने रैपर उतार दिया है। करते ही हमें सबसे पहले डिवाइस निकालती है, फिर टेक्नो की एम्बोसमेंट भी हुई है टेक्नो पॉप ZF के नाम से। बैक पे देखा जाए तो फिंगरप्रिंट सेंसर दी गया है। अच्छा, ग्राफिक वाइज फिर वही बात, 8000 की रेंज में एक अच्छा ग्राफिक डिस्प्ले, ब्राइटर डिस्प्ले दिया गया है। कैमरा की अगर हम बात करें तो कैमरा भी इसकी अगर मैं देख सकूं तो कैमरा भी ओवरऑल नॉर्मल सी कैमरा दी गई है जो आपकी यूज़ के लिए अच्छी रहेगी। फ्रंट कैमरा की बात की जाए तो फ्रंट कैमरा भी इसका ओवरऑल एक अच्छी परफॉर्मेंस है फ्रंट कैमरा की। तो मैं इस फ़ोन को प्राइस रेंज के मुताबिक तो मैं 10 ऑफ 10 कहूँगा। बाकी ऑल डिपेंड करता है कि इसमें एप्लीकेशन किस तरह चले। मैं समझता हूँ एक नॉर्मल यूज़ के लिए ये डिवाइस आपके लोगों के लिए अच्छी रहेगी। फर्दर इंफॉर्मेशन के लिए आप मुझे कांटेक्ट भी कर सकते हैं, मैसेज भी कर सकते हैं। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो काइंडली इस चैनल को सब्सक्राइब करें कि हमें इससे मोटिवेशन मिलती है। हमारे वीडियोज़ को लाइक करें, हम आप लोगों के लिए मेहनत करते हैं। आप हमें मोटिवेट करेंगे तो हम फर्दर आगे और आपको लेटेस्ट गैजेट्स की इंफॉर्मेशन देंगे। वीडियो कैसी लगी काइंडली इसको भी हमें कमेंट्स करके बताएं। और दूसरी बात, हम लोग फ्री गिफ्ट अवे बहुत जल्दी करने वाले हैं। जो हमारे सब्सक्राइबर्स हैं हम उनके लिए फ्री गिफ्ट अवेज लाएंगे बहुत जल्दी, जिसमें हमें मल्टीपल कंपनी की तरफ से हम उनको अच्छे अच्छे गिफ्ट भी देंगे। तो चैनल को फॉलो करते रहें, सब्सक्राइब करें। जितने ज़्यादा आप इस चैनल पे व्यूज़ करेंगे उतने हमें ज़्यादा मोटिवेशन मिलेगी। और नेक्स्ट वीडियो में मैं गिफ्ट अवे देने वाला हूं। मैं हमारे 10 जो हमारे व्यूअर्स होंगे उनमें से मैं 10 लोगों को अच्छी सी गिफ्टिंग दूंगा। तो काइंडली इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। थैंक यू।